इस हिरन बर्ड को पानी में एक मछली तड़पती हुई दिखाई देती है और वो उसको हंट करने ही वाली थी कि तभी अचानक से पीछे से एक और मछली गुजरते हुए चली जाती है और हिरन बर्ड भी डिस्ट्रैक्ट हो जाती है और उसको पकड़ने के लिए चली जाती है और मौका देखकर एक क्रो वहां पर आ जाता है और मछली को पकड़ता है, लेकिन मछली उसके मुंह से फिसल जाती है और तभी वहां पे एक बड़ी ईग्रेट बर्ड आ जाती है जिसको क्रो देखकर तुरंत भाग जाता है। और कुछ बहुत अनएक्सपेक्टेड होता है जब ईग्रेट अपने मुंह से उस मछली को पकड़कर गहरे पानी की ओर बढ़ने लगती है। वो गहरे पानी में कुछ देर चलने के बाद वापस उस मछली को पानी में छोड़ देती है और उसकी जान बचा लेती है। दोस्तों, जानवर बेजुबान है लेकिन दर्द उन्हें भी समझ में आता है।